अगर आपको यह देखकर ऐसा लग रहा है कि यह चिड़िया मर चुकी है, जिस वजह से इसके ऊपर इतनी सारी चींटियां लगी हुई हैं, तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। दरअसल यह चिड़िया जानबूझकर अपने आप को चींटियों से कटवा रही है, और वो इसीलिए क्योंकि जब भी चींटियां किसी को काटते हैं तो वो अपने अंदर से एक प्रकार का केमिकल रिलीज करते हैं जिसे फॉर्मिक एसिड कहा जाता है, और इसी एसिड को बर्ड्स अपने पूरे शरीर में लगा लेते हैं, जिससे उनको खुजली नहीं होती और ना ही शरीर में कीड़े पड़ने का खतरा रहता है।